नमस्ते जी। आज आपके सामने ये सर्दी का नुस्खा है। तो इसमें ये जो मैं अदरक ली थी वो धोकर साफ़ करके छिलका इसका अलग करके फिर इसका पेस्ट लिया है। 1 छोटी कटोरी अदरक का पेस्ट है और 2 छोटी कटोरी गुड़ के कतरन की हुई हैं। और ये जो जार मैंने अदरक का पानी से साफ़ कर लिया, साफ़ पानी से अदरक के जार था वो, उसमें 2 छोटा चम्मच पानी ले लिया है। अब मैं बिल्कुल स्लो गैस पे इसको ऊपर चढ़ा रही हूँ। अब मेल्ट होगा। ज़्यादा तेज़ गैस नहीं करना है, क्यों गुड़ जल जाएगा। और ये सर्दी के लिए एक रामबाण है। जो जिस आदमी के जुखाम, सर्दी, गला ऐसा दिक्कत हो, ये जो मैं ऊपर लिखा हुआ है सब कुछ, ये सादा नमक डाल रही हूँ चुटकी भरे, तो आप इसको देखते रहें। 1/4 चम्मच काला नमक है और आधी चम्मच इसमें मैं इलायची भी डालूँगी, चुटकी भर इसमें काली मिर्च भी डालूँगी। ये मैंने इसी में लिख रखा है, देख लेना। बाकी कई लोगों की फरमाइश थी कि आज सर्दी का कुछ बना के वीडियो डालो, तो मैं आपके सामने ये, अब कड़ाके की ठंड पड़नी शुरू हो गई है और सर्दी जुकाम लग रही है बच्चों को, बूढ़ों को, सबको। ये मैं आज गुड़ और अदरक के पेस्ट की बड़ी बना रही हूँ। इस बड़ी को आप मुंह के अंदर रख लेना, जैसे आप विक्स लाते हो गोली मेडिकल से, उसी तरीके से ये है। ये अपनी देसी है। तो गुड़ का पता कैसे चलेगा कि कितना मेल्ट करना है इसको। मेल्ट होने के बाद में इसका गुड़ पक गया क्या पता चलेगा, ये बता रही हूँ। कि जैसे एक तार की चाशनी होती है वो देख लेना। और हाथ जले तो दूसरा ट्रिक एक ही होगा कि एक कटोरी के अंदर बिल्कुल ठंडा पानी लो और उसके अंदर ये गुड़ डाल के देखो कि ये गुड़ पक गया क्या, अपना वो पेस्ट बन के तैयार हो गया क्या। तो उसमें क्या है, ये नहीं बनेगा तब तो ये गुड़ की गोली सी नहीं बनेगी बिल्कुल। और उस प्याली के अंदर डालते ही वो गुड़ की एक गोली बन जाती है ना, तो ये मान लो कि गुड़ पक गया। या ऐसे देख लो कि कोई अंगुली से एक तार की चाशनी बन गई, फिर अपना गुड़ बन गया। ये देखो गोली अब बनने शुरू हो गई है इसमें, और अपना गुड़ बिल्कुल तैयार है। मैं सलेब के ऊपर पहले से ही घी लगा के रखा हुआ है ताकि इसको सलेब के ऊपर बिछा सकूँ गुड़ को। ये देखो गुड़ बिल्कुल रेडी हो गया। अब ये पेस्ट, ये जो किचन की स्लेब है वो बिल्कुल ठंडी है, उसके ऊपर मैंने पहले घी लगा लिया और इसको ऊपर अब फैला दूंगी। 15 मिनट के बाद इस पर स्केल की सहायता से अपने वो 15 मिनट हो जाएंगे इसको फैलाए, तो स्केल की सहायता से थोड़ा सा करना है। 2 घंटे के बाद इसकी बड़ी उतारनी है। और वो छोटे बच्चों के जुकाम हो तो ये कड़वा भी नहीं लगता है, तीखा भी नहीं लगता है, हल्का हल्का, जैसे गला खुल जाएगा, जुकाम कम हो जाएगी। बच्चे लोग भी खुश होके खाएंगे। बूढ़ों की कई बार क्या खांसी शुरू हो जाती है, तो उसमें ये क्या एक बड़ी छोटी सी ये बड़ी बनाई है, इसका पीस काट लो आप और इससे छोटा कर लो। मैंने तो इतने इतने बड़े किए हैं, आप इससे छोटे कर लो। कटने के बाद भी आप छोटे करो, कोई भी साइज़ दे सकते हो, अपनी इच्छा के अनुसार है। इसको गोल भी बना सकते हो, इसको बड़ा भी बना सकते हो, इससे छोटा भी बना सकते हो, वो आपकी मर्ज़ी है। मेरा वीडियो कैसा लगा
आप कमेंट के ज़रूर बताना। राम राम जी।